दोस्तों हमारी बजीज पैरेट की कॉलोनी में बहुत सारे अंडे और बच्चे मौजूद थे, लेकिन हमारे साथ हुआ कुछ ऐसा कि हमारी बजीज पैरेट के सारे बच्चे मर चुके हैं। हाँ दोस्तों, 25 से 30 बच्चे हमारी कॉलोनी के मर चुके हैं। और वो कैसे मरे हैं मैं आपको बता दूं कि कोई जानवर या कोई चूहा या कोई बिल्ली उन बच्चों को लेकर और खा जाता था। अब सिर्फ हमारे पास इसी मटकी में कुछ बच्चे मौजूद हैं, शायद एक बच्चा है और बाकी और मटकियों में अंडे मौजूद है। तो फिक्र की कोई बात नहीं, हमारी एक बार तो कॉलोनी ख़राब हो चुकी है, अब हम फिर से दोबारा कॉलोनी बनाएंगे। तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।